अगर मैं आपसे पूछूं कि आप अपनी गाड़ी को कितना तेज भगा सकते हो, कोई कहेगा शायद 100, कोई कहेगा 120, अगर किसी के पास गाड़ी अच्छी है तो शायद 220। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि अगर आपके गाड़ी के बैरिंग में से आवाज आने लग जाए तब आप उसको कितना तेज भगा सकते हो? रिस्की है ना, काफी रिस्क रहता है कि अगर उसको भगाया तो खतरा हो सकता है आपकी जान का भी और माल का भी। सेम इसी तरीके से अगर आपके घुटनों के अंदर से आवाज आती है और आप यंग हैं और आप एथलीट बनना चाहते हैं तो वहां पर आपको रिस्क हो सकता है, एक तो आपके घुटने के कार्टिलेज के खत्म होने का, और दूसरा हो सकता है कि आपको कोई इंजरी हो जाए और आप गिर जाएं और किसी और तरीके की चोट लग जाए। नमस्कार, मैं डॉक्टर हरप्रीत सिंह आप सबका स्वागत करता हूं डॉक्टर एचपीएस ब्लॉग के अंदर। और आज हम बात करेंगे घुटनों के साउंड का ट्रीटमेंट, कि किस तरीके से हम घुटनों के जो साउंड होता है, जो उसके अंदर तरह तरह की आवाजें आती हैं, उसको कैसे ठीक कर सकते हैं ठीक डाइट से। कि कौन कौन सी चीजें हम लें जिससे हमें जो हमारे घुटने का साउंड है वो कम फील हो या हमारे घुटने साउंड करना बंद कर दें। जैसे मेरी एक आदत है कि मैं हमेशा वीडियो को 3 पार्ट के अंदर डिवाइड करके बनाता हूं। पहले के अंदर बताता हूं कि चीज क्या है, कि घुटनों के अंदर किस किस वजह से आपका साउंड आया, जैसे मैंने पहले बताया, और अभी मैं बता रहा हूं कि किस तरीके से डाइट से करेंगे। थर्ड में हम बताएंगे किस तरीके से एक्सरसाइज है, क्योंकि कोई भी एक सिंगल चीज कंप्लीट ट्रीटमेंट नहीं कर सकती। अगर मैं कहूं सिर्फ एक्सरसाइज से इसका ट्रीटमेंट हो सकता है तो ये गलत है, हमें डाइट साथ में लेनी पड़ेगी। अगर आप कोई बोलता है कि हाँ सिर्फ मेडिसिन खाने से ठीक हो सकता है तो ये भी गलत है, क्योंकि जब आप उसको छोड़ोगे दोबारा से आपको दिक्कत आ सकती है। तो सेम उसी तरीके से हमें अब डाइट के ऊपर क्या क्या ध्यान रखना है, कौन कौन सी चीजें ऐसे खानी है, कौन कौन सी ऐसी चीजें जो आपके घुटने के कार्टिलेज को ठीक करेंगी और उसके अंदर जो गैस है उसको कम करने वाली है। सबसे पहले हम बात करते हैं ऐसी चीज की जो आपने नाम अक्सर सुना होगा लेकिन इसका इस्तेमाल इस तरीके से नहीं किया होगा। उस चीज का नाम है गूगल। ये GOOGL वाला नहीं है, ये GUGGUL वाला गूगल है। गूगल एक गूगल के पेड़ के ऊपर चीरा लगा करके उसके अंदर से जो रसा निकलता है उससे एक गोंद बनती है जिसे हम गूगल बोलते हैं। गांवों के लोग अच्छे तरीके से इसको जानते होंगे, आमतौर पे दुकानों पर मिल जाता है। और गूगल बहुत ही ज्यादा फायदेमंद है। क्यों फायदेमंद है? क्योंकि एक तो इसके अंदर थोड़ी सी मात्रा के अंदर स्टेरॉइड पाया जाता है। जी हाँ, स्टेरॉइड, इसके अंदर हल्का सा स्टेरॉइड भी पाया जाता है। इसके अलावा ये इसकी एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज होती हैं कि ये इन्फ्लेमेशन को कम करता है, ठीक है, आपके ब्लड को प्योर करता है। बहुत सारे फायदे हैं, आपके घुटने के कार्टिलेज को घसने से बचाता है, आपकी बॉडी के अंदर गैस जो बनती है उसको थोड़ा कम रखता है। इसके अलावा आपकी बॉडी की लुब्रिकेशन को बढ़ाता है। अगर किसी को फेस के ऊपर मुहासे या दाग धब्बे बनने शुरू हो जाते हैं उसको भी कम करता है, आपकी हड्डियों को भी मजबूत करता है। तो बहुत सारे फायदे हैं इसके, क्योंकि इसके अंदर आपको कैल्शियम भी मिलता है, पोटाशियम भी मिलता है, मैग्नीशियम भी मिलता है, मैग्नीज भी मिलता है, और ये सारी चीजें आपके कार्टिलेज को बनाने में काफी ज्यादा हेल्प करती है। अब बात आती है कि गूगल को लेना कैसे है। गांवों के अंदर तो अक्सर यूज किया जाता है गूगल को, आप उसके लड्डू बना लेते हो किसी चीज के अंदर मिक्स करके, या फिर आप उसको किसी पाउडर की फॉर्म के अंदर लोग अक्सर रात को दूध के साथ मिलाकर पी लेते हैं। आप इसको ग्रीन टी के रूप में भी यूज कर सकते हो कि गूगल, थोड़ा सा गूगल आपने लेना है, उसको पानी के अंदर डालना है और उबालना है। उसको उबालने के बाद आपने वो पानी पीना है। उसके अंदर आप कुछ और चीजें भी थोड़ा ऐड कर सकते हो, थोड़ा सा फ्लेवर के तौर पे आप थोड़ा सा चीनी वगैरह डाल लो तो उससे थोड़ा टेस्ट आ जाएगा और वो एक तरह की ग्रीन टी बन जाएगी। अगर आप गूगल का इस्तेमाल करते हो, एक तो आपका ब्लड प्योर होता है, आपका कार्डियोवैस्कुलर प्रॉब्लम होती है वो सेटल होती है, बॉडी में कैल्शियम की जो क्षतिपूर्ति होती है वो पूरी करती है। इसके अलावा आपकी गैस और जो जॉइंट्स के अंदर गैस बनती है, जैसे मैंने पहले बताया था कि गैस की वजह से आपको वो साउंड आता है, पॉपिंग साउंड, वो गैस आपकी कम बनेगी। इसके अलावा आपकी हड्डियां मजबूत होगी, आपका जो कार्टिलेज है वो अच्छा रहेगा, और इन्फ्लेमेशन आपकी कम होगी और पेन कम होगा। और पेन आप जानते ही हैं, जैसे मैंने बताया कि उसके अंदर हल्की सी मात्रा के अंदर स्टेरॉइड भी पाया जाता है। ये एक लैब की रिपोर्ट है, मैं वैसे नहीं कह रहा हूं, लेकिन इतना तो हमारी बॉडी के अंदर चलता है। ये तो होगा एक चीज गूगल, जो हमारे कार्टिलेज को ठीक करने के अंदर, रिपेयर करने के अंदर हेल्प करती है। नंबर 2 पे अक्सर हम लोग सुनते हैं कि भाई कोई बंदा अगर चने खा रहा है तो उसको हम बोलते हैं कि घोड़ा है क्या तू, चने खा रहा है। चने हमारे लिए बहुत ही ज्यादा बेनिफिशियल है।
आपने क्या करना है, चने लेने हैं, उसको कटोरी के अंदर डालना है, 3-4 बार पानी से उसको वॉश कर लें। उसके बाद उसको सारी रात के लिए भिगो के पानी के अंदर रख दो। सुबह एक तो उसका पानी पी जाओ, दूसरा आप चने चबा के खा जाओ। चने के अंदर एक तो सबसे अच्छी बात क्या होती है कि इसके अंदर हमें पौष्टिक तत्व के तौर पे कैल्शियम मिल जाता है। नंबर 2 पे इसके अंदर हमें मैग्नीज मिल जाता है। नंबर 3 पे इसके अंदर हमें प्रोटीन मिलता है और नंबर 4 पे हमें इसके अंदर फाइबर मिल जाता है। तो ये चारों चीजें आपके घुटने के अंदर एक तो ग्रीस को बनाने के अंदर हेल्प करती हैं और आपके शरीर के अंदर जो गैस होती है उसको निकालने के अंदर हेल्प करती है और आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को इंप्रूव करती है। और इसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट एक चीज होती है लौह तत्व, जिसे हम बोलते हैं आयरन। आयरन की कमी को ये पूरा करती है, जिसकी वजह से आपकी ब्लड स्ट्रीम यानी कि जो ब्लड सर्कुलेशन है वो भी प्रॉपर अच्छे तरीके से बनता है। सो जो चने हैं ये आपके लिए बहुत ही ज्यादा बेनिफिशियल है। ओवरनाइट सोक्ड होते हैं, जो सारी रात आपका भिगोए हुए चने हैं, सुबह आप उसको अगर खाते हो तो बहुत ही ज्यादा आपको इसका बेनिफिट मिलेगा। अब बात कर लेते हैं हमारे नंबर 3 की चीज की, वो होती है मेथी। मेथी दाना, मेथी दाना या मेथे जिसको बोलते हैं, थोड़ा स्वाद में कड़वे होते हैं। इसको भी आपने क्या करना है, भिगो लेना है रात को। भिगो करके सुबह वही चीज रिपीट करनी है, आपने इसका पानी पी लेना है या इसको किसी सब्जी के अंदर दाल के अंदर डाल के खा लीजिएगा, नहीं तो पीस के इसका पाउडर बना लीजिएगा और पाउडर को आप पानी के अंदर डाल के उबाल के ग्रीन टी के रूप में ले सकते हैं या इसको दूध के अंदर डाल के भी आप ले सकते हैं। तो काफी ज्यादा आपको इसके अंदर हेल्प मिल जाती है, क्योंकि इसके अंदर भी आपको फाइबर मिलता है, कैल्शियम मिलता है, प्रोटीन मिलता है, मैग्नीज मिलता है और मैग्नीशियम मिलता है। मैग्नीज और मैग्नीशियम जैसे मैंने पिछली वीडियो कवर की थी, जिसके अंदर मैंने बोला था कि अर्थराइटिस के डाइट के अंदर आपको कौन कौन सी चीज की जरूरत होती है और जो कार्टिलेज किस किस चीज से बना होता है, कौन कौन सी चीज है जो हमें इसके अंदर चाहिए होती है। तो उसके अंदर मैग्नीज, मैग्नीशियम और सिट्रिक एसिड, ये 3 चीजें बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली हैं और ये तीनों चीजें अगर जिस जिस चीज के अंदर हैं वो आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट देने वाला है। ये हो गया हमारा मेथी दाने का। अब बात करते हैं हमारी अगली चीज की, वो है हल्दी। आपने क्या करना है, कच्ची हल्दी लेनी है। कच्ची हल्दी को आपने उसको पीस लीजिएगा अच्छे से। पीसने के बाद आपने उसको पानी के अंदर उबालना है, या तो उसको इस तरीके से टी की फॉर्म के अंदर ले लीजिए या फिर उसको आप दूध के अंदर मिक्स करके या दूध के अंदर उबाल लीजिएगा। मैं कच्ची हल्दी इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि कच्ची हल्दी के अंदर ज्यादा बेनिफिट होते हैं और जो आप बाजार से हल्दी लेते हो उसके अंदर मिक्सिंग बहुत हो जाती है। अगर कच्ची हल्दी विद उसके जो कवर के साथ उसको आप उबालते हो तो ये आपके लिए बहुत ही ज्यादा बेनिफिशियल है। इसके साथ आप थोड़ा सा अदरक भी डाल लेंगे तो थोड़ा फ्लेवर भी अच्छा हो जाता है। प्लस ये एंटी इन्फ्लामेटरी होते हैं, दोनों एंटीबायोटिक होते हैं। तो गठिए का जिसको रोग है या जिसको हम रूमेटॉइड अर्थराइटिस बोल देते हैं, जॉइंट्स के अंदर पेन भी होता है, साथ में साउंड भी आता है, कई बार किसी का यूरिक एसिड भी ज्यादा हो जाए तो उसके अंदर आप हल्दी वाला दूध ले सकते हैं। लेकिन हल्दी वाले दूध के अंदर मैं हमेशा एक चीज बोलता हूँ कि जो हल्दी वाला दूध है वो आप 4 या 5 बजे से पहले पहले रात को आपने वो नहीं लेना है। अगर किसी को आदत है ना रात को दूध पीने की और स्पेशली गर्म दूध पीने की, तो प्लीज उसको अवॉइड करें, क्योंकि मेल्स के अंदर गर्म दूध वैसे भी हानिकारक होता है, क्योंकि उनको जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन होता है उसके लेवल को डिक्रीज कर देता है अगर आप रात को गर्म दूध पीते हैं तो 5 बजे से पहले पहले अगर आप उसको लोगे तो आपके लिए बहुत ही ज्यादा बेनिफिशियल होने वाला है आपका हल्दी वाला दूध। तो इसके अलावा अब लास्ट बात कर लेते हैं, वो है हमारी काली मिर्च। काली मिर्च आपने हमेशा देखा होगा कि गांवों के अंदर अक्सर लोग बोलते हैं कि शरीर के अंदर वात आ चुका है, वायवादी जिसको बोलते हैं, कि दर्द कभी इधर है कभी उधर है, कभी शरीर में कहीं और चल रहा है। तो उसके अंदर 2 चीजें बड़ी कारगर होती हैं, एक होती है सौंठ और दूसरी होती है हमारी काली मिर्च। दोनों वात के दोष को दूर करते हैं, यानी कि वायु के दोष को दूर करते हैं और आपकी बॉडी में से सूजन को कम करते हैं। तो अगर मैं सौंठ की बात करूं तो ये अदरक की सूखी हुई फॉर्म होती है। इसको सुखा करके अगर आप पीसते हो तो इसको सौंठ बोलते हैं। आप सौंठ भी ले सकते हो, सब्जी के अंदर डाल के खा लो, इसकी टी बना लो, या फिर आप डायरेक्ट अदरक भी खा सकते हो। काली मिर्च है उसको आप अपनी सब्जी के अंदर जरूर ऐड करें, स्पेशली रात को अगर आप राइस खा रहे हो या रात को दालें खा रहे हो तो उसके अंदर आप काली मिर्च को जरूर ऐड करें, क्योंकि काली मिर्च से एक तो आपका जो वात दोष है, वायु दोष है, वो दूर होता है। इसके साथ साथ आपके जो जॉइंट्स के पेन है, बॉडी के पेन है, ये काफी ज्यादा कम हो जाते हैं। कई लोग रात को आलू की सब्जी खा ली, अब आलू के साथ आपने राइस भी खा लिया तो उसके अंदर कार्बोहाइड्रेट ज्यादा होते हैं, स्टार्च ज्यादा होता है। स्टार्च ज्यादा होने की वजह से शरीर में दर्द आ जाता है सुबह तक,
तो अगर आप काली मिर्च साथ में डाल के खाओगे तो सुबह आपको पेन कम रहेगा। इसके अलावा आप सौंठ इसके अंदर रात को इस्तेमाल करोगे तो वो भी आपके पेन को कम रखेगी। तो ये तो था कि क्या चीज हम खा सकते हैं। अब कौन कौन सी चीज हमें अवॉइड करनी है। अब इसमें एक स्पेशल ध्यान रखिएगा, अवॉइड क्या करना है, सिट्रिक एसिड। अब मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया कि सिट्रिक एसिड इसके लिए जरूरी है, लेकिन सिट्रिक एसिड अवॉइड भी करना है। अवॉइड कब करना है, रात को, शाम को 4 बजे के बाद आपने सिट्रिक एसिड को अवॉइड करना है। सिट्रिक एसिड के अंदर आपका नींबू हो गया, किन्नू हो गया, संतरा जिसको बोलते हैं, इसके अलावा आंवला हो गया, इन चीजों को आप अवॉइड करोगे। इसका एक सिंपल सा कारण है, सिट्रिक एसिड एसिड की फॉर्म को बढ़ाता है, जिसकी वजह से बॉडी के अंदर जो एसिड है वो थोड़ा सा ज्यादा पनपता है। तो आप क्या करोगे कि 4 बजे से पहले पहले आप नींबू डाल के चीजों को खा सकते हो, लेकिन 4 बजे के बाद थोड़ा सा आप इसको अवॉइड करोगे सिट्रिक एसिड को। इससे थोड़ा बॉडी के अंदर आपका पेन कम रहने वाला है। सो ये थी हमारी डाइट की कौन कौन सी चीजें हम ले सकते हैं हमारी डाइट के अंदर, जिससे हमें हमारा जो घुटनों के अंदर आवाज आ रही है ये ठीक हो जाए और हमारे जो घुटने का कार्टिलेज है उसकी रिपेयर भी हो जाए। सो इसी तरीके से पिछली वीडियो के अंदर मैंने बताया था कि हमारे जॉइंट्स के अंदर कौन कौन से साउंड आते हैं, क्या क्या इनके कारण होते हैं और कैसे कैसे आप इसको डायग्नोस कर सकते हो। सो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर आई बटन के ऊपर मैं उसका लिंक दे दूंगा, डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको लिंक मिल जाएगा, जाके जरूर देखिएगा। सो आई होप सो आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा। हो सकता है किसी के घुटनों की आवाज कम हो जाए या खत्म हो जाए। और चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सो आज के लिए सिर्फ इतना ही। नमस्कार, मिलते हैं अगली